14 अगस्त 2005 सुबह 9:03 पर हेलियोस एयरवेज फ्लाइट 522 बोइंग 737 लारनाका साइप्रस से प्राग के लिए उड़ान भरता है और उस प्लेन में 121 लोग सवार थे, लेकिन कोई नहीं जानता था ये उड़ान एक भूतिया त्रासदी बनने वाली है। टेक ऑफ के तुरंत बाद केबिन में दबाव अलार्म बजता है। पायलट इसे गलत समझते हैं। वो सोचते हैं कि ये टेक ऑफ कॉन्फ़िगरेशन की समस्या है, लेकिन असली में ग्राउंड क्रू ने प्रेशराइजेशन स्विच को मैनुअल मोड पे छोड़ दिया था। जैसे जैसे विमान 30,000 फीट की ऊंचाई पर चढ़ता है, ऑक्सीजन कम होता जाता है। केबिन में सन्नाटा छा गया। यात्री और क्रू ऑक्सीजन की कमी के कारण धीरे धीरे बेहोश हो जाते हैं। पायलट भी बेहोश हो जाता है और विमान ऑटो पायलट पर उड़ता रहता है। जब ग्रीक वायुसेना के जेट्स इन्हें देखते हैं, खिड़कियों से झांकने पर सभी बेहोश दिखते हैं। एक फ्लाइट अटेंडेंट ऑक्सीजन मास्क की वजह से बेहोश नहीं होता है।